Hey guys, this is Ritali and welcome back to my channel. I hope you guys are doing absolutely fine. So after getting a lot of requests from you guys, I am finally doing a Vietnam travel itinerary video. And in this itinerary video, I will include planning to Vietnam and budget, transport, food detail and many other things. And before jumping to the main video, I just want to say that I have already released a 5-part Vietnam travel video. So if you have not yet checked, then go check it out in my channel. Also, I will mention all the videos link in description box, so if you have not yet checked, then go check it out. So in the first part, I will discuss about planning to Vietnam, how you will plan it. So for planning, you need to know about the visa process for Vietnam. The visa process is very simple for Vietnam. It's actually visa on arrival, but you need to get the Vietnam visa letter first prior to your trip, which will cost around $15. So $30 for two person for visa letter. Once you get the visa letter, you can go to Vietnam, and once you reach in Vietnam airport, you need to get your visa stamping, which will cost around $25. So for two of us, it cost $50. Both visa letter and visa stamping, it cost us $80 for two person. Then I will discuss about Vietnam trip, like what all places you need to cover. So if you will see the Vietnam map, it's a very narrow country, but a long country. So in the northern part, there is Hanoi, and in the southern part, there is Ho Chi Minh City, and both are two big city of Vietnam. So we went from the northern part to southern part. We started our trip from Hanoi and ended at Ho Chi Minh City. You can also go to Ho Chi Minh City first and ended it at Hanoi. We covered 5 places in Vietnam. These are, we went to Hanoi first, then Ha Long Bay, then Phong Nha Ke Bang National Park, then Hoi An. Then at the end, we went to Ho Chi Minh City, and from Ho Chi Minh City, we came back to India. You can also add some more places such as Sapa, which is full of nature, and you can also include Nha Trang, which is a beach place if you are a beach lover, and also you can include Da Lat, and some more places are there. But if I will talk about my experience, then all the 5 places we covered are, I think, most beautiful places, and you should not miss that place. Then in the second part, I will discuss about budget. So in budget, I will discuss about our flight detail first. So from Bangalore to Hanoi, we went by Air Asia flight, which cost around 34,000, and there is no direct flight. We went via Bangkok airport, and the return flight also cost us 34,000 for two person, and we came back from Ho Chi Minh City to Bangalore via Kuala Lumpur airport. Second, I will discuss about our staying. क्योंकि हम लोग वियतनाम 10 दिन में कवर किए थे, सो 10 दिन में हम इतना खर्चा नहीं करना चाहते थे स्टेइंग में, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा घूम रहे थे, तो स्टेइंग में इतना ज़्यादा खर्चा करने का कोई मतलब नहीं था, और ये हमारा बैकपैकिंग ट्रिप था, तो हम सारा 10 दिन का रहने का हम एयरबीएनबी ही प्रेफर किए थे, एंड एयरबीएनबी रूम्स आर रियली चीपर. अगर आपको अपना बजट और कट करना है वियतनाम ट्रिप के लिए, देन यू कैन ऑल्सो प्रेफर हॉस्टल्स. Airbnb room हमें हर जगह like 1000 से 2000 के अंदर ही आता था, so I will suggest don't go for big hotels and resort. You can prefer Airbnb room or hostel if you want to budget your trip. So after staying, I will discuss about our tour. जो tour हम लोग लिए थे वियतनाम में, जैसे कि Ha Long Bay cruise trip, and we went through Dragon Lizard cruise, which is a 4-star cruise. You can also prefer 3-star cruise or 5-star cruise, but I will suggest don't go below 3-star cruise. You may not have good experience in that. जब आप Ha Long Bay cruise trip बुक कर रहे हैं, तो एक चीज दिमाग में रखना कि बहुत सारे क्रूज क्या करते हैं, वियतनाम का वीजा लेटर आपको दे देते हैं. सो अगर आप Ha Long Bay क्रूज ट्रिप कर रहे हैं, तो यू शुड चेक दैट वो लोग वीजा लेटर प्रोसेस कर रहे हैं कि नहीं. अगर वो लोग वीजा लेटर दे रहे हैं, देन यू कैन ऑल्सो सेव योर $15 ऑफ
visa letter cost. Cruise trip via Dragon Lizard cruise cost us $490 plus $10 for transport. In that, they will pick you from your hotel from Hanoi, and they will drop you at Halong Bay cruise port, and again next day they will drop you at Hanoi, your hotel place. Apart from Halong Bay cruise trip, we did a tour at Phong Nha Ke Bang National Park. So Phong Nha Ke Bang National Park is a beautiful place. It's a UNESCO World Heritage Site and it's a national park. So in that national park, you will find a lot of caves. We went for Duck Cave and Paradise Cave, and I think both the two caves are must go place. You should not miss those caves if you are going to Phong Nha Ke Bang National Park. So both the trip we went via Discovery Tour. It cost us $60 per adult, and in that package they gave us lunch and pick up and drop to hotel and all the cave tickets and all. Apart from these two, हम लोग हुयान में दो ट्रिप किए थे, जो कि था माइसन सेंचुरी एंड बास्केट बोट राइड. ये दोनों ही बहुत ही कम पैसे में हो गया था. 1000 rupees फॉर बोथ ऑफ अस, द माइसन सेंचुरी एंड द बास्केट बोट इज लाइक 1100 or 1200 rupees फॉर टू पर्सन. In that package, the pickup and drop also include. And the last tour we did in Ho Chi Minh City to Chuchi Tunnel. Chuchi Tunnel is a tunnel system which was used during Vietnam War. हम लोग को बहुत सारे Vietnam War detail पता चला वहाँ पे जाके. वो tunnel tour हमें आया था $55 for 2 person, and ये हम book किए थे trip advisor से, जिसमें again pickup and drop hotel was included and you will get a English speaking guide. अगर आप tour through नहीं जाना चाहते हो, आप अपने हिसाब से जाना चाहते हो, then it will cost you cheaper, but you may not find a English speaking guide, which will be a big problem because you need to understand all those history behind the tunnel. So for that you need a English speaking guide. So this is it about budget to Vietnam. You can calculate your budget. If you want to exclude something, you can. If you want to include something, you can. But these are the things we did, and I really enjoyed everything. So in the third part, I will discuss about transport. Transport about inside the country, how you need to transport from one place to another place, and inside a city, how you can travel. अगर आपको वियतनाम में एक सिटी से दूसरे सिटी जाना है, then you can prefer bus or train or flight. जैसे कि हम गए थे हनोई से Phong Nha Ke Bang National Park, which is 350 किलोमीटर डिस्टेंस, एंड Phong Nha Ke Bang National Park से हम गए थे हुयान, which is अगेन नियरली 400 किलोमीटर डिस्टेंस, एंड हम लोग ये दोनों ही ट्रैवल किए थे उनके लोकल बस की. As I earlier mentioned in my videos that Vietnam night sleeper bus are not that comfortable if your height is more than 5.5 inch. But bus will be more convenient way rather than train and flight, because in Phong Nha Ke Bang National Park and in Huyan, both the places, they don't have any airport or any railway station. That's why the convenient way is bus. For train, you need to get down a place which is again 40 kilometer distance from Huyan and Phong Nha Ke Bang. And about the bus price, it is, I think, came around 4,000 for tour bus, like 2,000 rupees for 1 person. And from Huyan, we directly went to Ho Chi Minh City, and the distance from Huyan to Ho Chi Minh City is far, like 700 or 800 kilometer. So, itna distance hum bus ya train mein cover nahi karna chahte the, so we booked a flight. Inside the country, the flight rate is really cheaper. Flight ticket from Huyan to Ho Chi Minh City, we booked 1 day prior only by their local flight company, that is Jetstar, and it cost us around $84 for 2 person. I think that is a cheaper price from one city to another city inside a country. मैं अभी तक जितना भी बजट और जितना भी टिकट के बारे में बात कर रही हूँ, हम लोग कोई भी टिकट पहले से नहीं करके गए थे. हम लोग सारे चीज इंस्टेंटली वहीं पे, या तो एक दिन पहले या तो इंस्टेंटली ही कर रहे थे, क्योंकि ये हमारा बैकपैकिंग ट्रिप था. हम लोग पहले से सारा इटनरी लेके नहीं गए थे. हम ऐसे डिसाइड करके गए थे कि हमें जो जगह अच्छा लगेगा हम वहीं पे रहेंगे, नहीं तो वी विल मूव टू
another city. And I will also suggest you, do not book everything prior to your trip. If you want a fixed itinerary, then you can book. बहुत कम पैसे में आप कर सकते हो अगर आप वहाँ पे जाके instantly book करेंगे. The only thing we book prior, that is from Bangalore to Hanoi and from Ho Chi Minh City to Bangalore and the Halong Bay cruise trip. That's it. We booked it prior. Other than that, everything we book instantly at Vietnam. अगर आपको एक सिटी के अंदर घूमना है तो आप बाइक हायर कर सकते हो, आप साइकिल हायर कर सकते हो, जैसे कि हम लोग उमना के बांग नेशनल पार्क में एक स्कूटर हायर किए थे और हम होयान में साइकिल हायर करके घूम रहे थे. बिकॉज होयान इज़ अ वेरी स्मॉल सिटी, द स्मॉलेस्ट सिटी इन वियतनाम एंड इट्स अ वेरी क्यूट सिटी. सो यू नो नीड टू हायर अ बाइक. I think you can roam around by walking or you can hire a bicycle. That will be more convenient. So the fourth part I want to discuss about food. तो अगर आप इंडियन हो और आप वियतनाम घूमने जाते हो तो आपको फूड में बहुत दिक्कत हो सकता है, क्योंकि हम लोग जब पहले हनोई पहुंचे थे और हमें बहुत ज़्यादा भूख लग रहा था तो हम कुछ खाने लायक ढूंढ रहे थे, बट क्योंकि लोग वहाँ पे इंग्लिश नहीं समझ रहे थे तो हमें उनके लैंग्वेज से कुछ हमारे लायक खाने लायक ढूंढना था, जो कि हमें नहीं मिला. और बहुत देर में हम बहुत सर्च करने के बाद हमें एक इंडियन रेस्टोरेंट मिला था जो कि था नमस्ते हनोई, और खाना वहाँ पे ठीक ठाक ही था. बड़े बड़े सिटी में इन वियतनाम आपको इजीली इंडियन रेस्टोरेंट मिल जाएगा, जैसे कि हो ची मिन सिटी में हम एक इंडियन रेस्टोरेंट में खाना खाए थे जो कि था बनाना लीफ, और जहाँ पे बहुत अच्छा इंडियन फूड मिला था. तो हनोई, होयान, हो ची मिन सिटी, ये सब जगह पे आप इजीली इंडियन फूड मिल सकता है आपको. अदर देन इंडियन फूड, अगर आपको उनके खाना खाना है, वियतनामीज फूड खाना है, तो वहाँ पे राइस पेपर बहुत ज़्यादा बनता है. तो आप राइस पेपर का कुछ भी लाइक स्प्रिंग रोल और एनीथिंग राइस पेपर रिलेटेड खा सकते हो. दैट उनका एक नेशनल डिश है जो कि है फो, लाइक फो गा चिकन सूप, सूप नूडल. वो मुझे बहुत अच्छा लगा था. आई थिंक मैं वो 3-4 जगह पे वो ऑर्डर कर कर के खा रही थी, क्योंकि वो बहुत टेस्टी था और वो पूरा ऑयल फ्री था. अपार्ट फ्रॉम ऑल दिस, डू नॉट फॉरगेट टू ट्राई कॉफ़ी, क्योंकि वियतनाम में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी सेलिंग होती है और कॉफ़ी का बहुत ज़्यादा वेराइटी भी होता है. डोंट फॉरगेट टू ट्राई एक कॉफ़ी एंड कोकोनट कॉफ़ी. ये दोनों ही कॉफ़ी मुझे बहुत अच्छे लगे थे. अगर आप वियतनाम में कोई भी कैफे में जाते हो तो आपको कॉफ़ी का वेराइटीज ऑफ कॉफ़ी मिलेगा. सो डोंट फॉरगेट टू ट्राई कॉफ़ी. सो इन द लास्ट पार्ट आई विल डिस्कस अबाउट सम जनरल टिप. सो जनरल टिप में फर्स्ट मैं बात करूँगी लैंग्वेज फर्स्ट. तो जब आप जाके वियतनाम में फर्स्ट पहुंचोगे तो आपको लैंग्वेज का इशू हो सकता है, क्योंकि हम जब जाके हनोई में पहुंचे थे तो हमें बहुत दिक्कत हुआ था, क्योंकि लोग वहाँ पे इतने अच्छे से इंग्लिश नहीं समझ रहे थे. अगर आप मेन मार्केट के आसपास रहोगे तो लोग इंग्लिश समझ सकते हैं, बट अगर थोड़ा इनसाइड द सिटी रहोगे तो थोड़ा आपको इंग्लिश का प्रॉब्लम हो सकता है. बेटर आई विल सजेस्ट इंस्टॉल लैंग्वेज कन्वर्टर इन योर मोबाइल सो दैट इट विल हेल्प यू. सेकेंड आई विल टॉक अबाउट सेफ्टी. सो सेफ्टी में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं लगा वियतनाम में. हम लोग लेट नाइट भी बहुत घूम रहे थे, मुझे कहीं पर भी कुछ इशू नहीं लगा. बट अगर आप अकेले जा रहे हो तो फॉर योर सेफ साइड डोंट गो अलोन इन लेट नाइट. और थर्ड आई विल टॉक अबाउट सिम कार्ड. सो जब आप जाके वियतनाम में कोई भी एयरपोर्ट में पहुँचते हो लाइक हनोई और हो ची मिन सिटी, तो आई विल सजेस्ट यू टेक अ लोकल सिम कार्ड इन द एयरपोर्ट इटसेल्फ. अगर आप एयरपोर्ट में ही लोकल सिम ले लोगे तो आपको बाहर जाके कहीं सिम के लिए ढूंढना नहीं पड़ेगा. हम लोग एयरपोर्ट में नहीं लिए थे तो हमें बाहर जाके बहुत ढूंढना पड़ा, और ऊपर से लैंग्वेज भी समझ में नहीं आ रहा था उन लोगों को, तो हमें थोड़ा प्रॉब्लम हुआ था सिम कार्ड लेने के लिए. तो बेटर आप अगर एयरपोर्ट में ही सिम कार्ड ले लोगे, दैट विल बी रियली हेल्पफुल. फोर्थ आई विल बी टॉक अबाउट शॉपिंग. सो वियतनाम इज़ अ वेरी गुड प्लेस फॉर शॉपिंग. अगर आप होयान में हो तो आपको बहुत सारे चीज़ मिल जाएंगे शॉपिंग के लिए. आपके घर के कुछ बहुत सारे अच्छे अच्छे सामान मिल जाएंगे, जैसे कि होयान इज़ द लैंडिन सिटी, इज़ ऑल्सो कॉल्ड द लैंडिन सिटी. तो वहाँ पर बहुत अच्छा अच्छा लैंडिन मिल जाता है.
तो आप वो सब ला सकते हो। मैं 3 लैंटर्न घर लेके आई थी, मैं अपने लिए, मेरे फैमिली के लिए। हुयन इज द बेस्ट प्लेस फॉर आप वहाँ पे अपने साइज का सूट सिलाई कर सकते हो और जूता भी बनवा सकते हो, जो कि वो लोग आपके मेजरमेंट से विद इन 24 आवर आपको बना के दे भी देंगे। अगर आप वहाँ पे 2 दिन रहते हो तो यूटिलाइज दैट 2 डेज एंड कुछ अच्छा शॉपिंग करके आइए, आपको बहुत अच्छा अच्छा चीज़ मिलेगा। 5th, आई विल टॉक अबाउट करेंसी। सो जब हम इंडिया से वियतनाम गए थे तो हम यहाँ से करेंसी एक्सचेंज करके सम 30 लाख का वियतनामीज डोंग लेके गए थे, जो कि था नियरली 11,000। और हम वहाँ पे जाने के बाद, उतना पैसा ख़त्म होने के बाद, हम ATM से विड्रॉ किए थे। तो ATM से विड्रॉ करने के वक्त आप जानते हैं, जैसे कुछ अमाउंट कट जाता है अगर आप बाहर अपना कार्ड से ATM विड्रॉ कर रहे हो, बट वो फीस इतना ज़्यादा नहीं था। अगर आप ज़्यादा पैसा कैरी नहीं करना चाहते हो तो आप वहाँ पे जाके ATM से कार्ड से विड्रॉ कर सकते हो, बट आपका कार्ड इंटरनेशनल यूसेज के लिए होना चाहिए उसके लिए। अदर देन दैट, यू कैन ऑल्सो यूज योर क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड। अगर आप कहीं पर खाना खा रहे हो, अब जहाँ पर भी कार्ड सिस्टम होगा आप वहाँ कार से पे कर सकते हो। इन द लास्ट, मैं आपको ये सजेस्ट कर सकती हूँ कौन सी सिटी में कौन सी जगह पे रहना अच्छा होगा। अगर आप हनोई जाते हो तो आप ओल्ड क्वार्टर में रह सकते हो, और आप हुयन जाते हो तो आप ट्राई कीजिए अंशियन टाउन के आसपास रहने को, और आप अगर होचिमिन सिटी जाते हो तो ट्राई टू स्टे एट डिस्ट्रिक्ट 1। दीज प्लेसेज आर रियली हैपनिंग प्लेसेस, सो अगर आप यहाँ पर रहते हो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, यू विल फाइंड एवरीथिंग वेरी इजिली। मैंने अपने इंस्टाग्राम के प्रोफाइल में एक पोस्ट डाला था जिसमें मैंने आप लोगों को पूछा था, डू यू गाइज हैव एनी क्वेश्चन फॉर मी टू इंक्लूड इन दिस आइटनरी वीडियो। तो आप लोगों में से कुछ लोग मुझे कुछ क्वेश्चन पूछे थे, तो लेट मी गो थ्रू दोज क्वेश्चंस। Someone is asking about the visa process and fee for Indians. I think I have already answered your question. Visa process is $80 for both of us, including visa letter and visa stamping for Indians. Second question I got, which city you like most? Which city? I think 5 cities jo humne cover kiya hai, I love 5 of them. बट अगर मुझे एक चूज़ करना होगा देन आई विल से हुयन। हुयन मुझे बहुत अच्छा लगा था, दैट सिटी वॉज मैजिकल। अगर आप वियतनाम जाते हो तो हुयन बिल्कुल भी मिस मत करना, बहुत सुंदर जगह है हुयन। दिन में जितना अच्छा लगता है, नाइट लाइफ उसका और भी ज़्यादा अच्छा है। और एक किसी ने पूछा है, टोटल एक्सपेंस प्लीज इंक्लूड फ्लाइट एंड वीज़ा। आई थिंक आई ऑल्सो answered your question. I have already included about flight detail and visa detail and about total expense. I think मैंने budget में सारा expense detail डाल दिया है। हम दोनों के लिए देखा जाए तो हम दोनों को पूरा 10 दिन का trip करीबन 2 लाख के आसपास तो आ ही गया था। मैंने इसे पूरा exactly calculate नहीं किया है। सो गाइज, दैट्स इट फॉर दिस आइटनरी वीडियो। मैं ये बहुत प्लानिंग करके वियतनाम ट्रैवल आइटनरी वीडियो बनाई हूँ, और आप लोगों को पता है ये मेरा फर्स्ट आइटनरी वीडियो है। मैं वैसे तो बहुत सारे जगह घूम चुकी हूँ, बट आइटनरी वीडियो बनाने के लिए मुझे कभी कॉन्फिडेंट नहीं आता था, क्योंकि मुझे पता नहीं था कैसे बनाते हैं। तो आप लोगों को कैसे लगा ये ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हिट द लाइक बटन, गिव अ बिग थम्स अप। एंड अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ प्रेस द बेल बटन ऑल्सो, सो दैट मैं कभी भी कुछ भी अपलोड करूँगी अपने चैनल पे आप लोग मिस नहीं करोगे, क्योंकि आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा अगर आप बेल बटन दबाओगे तो। और अगर आप मेरे वियतनाम के वीडियोस नहीं देखे हैं अभी तक, देन यू मस्ट हैव टू सी दोज फर्स्ट। मैं सारे 5 वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप अगर नहीं देखे हो देन गो देयर एंड चेक इट आउट नाउ। ओके गाइस, सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो। आई विल सी यू गाइस नेक्स्ट वीक इन अनदर सिटी। टिल देन, बाय बाय।